देखो जी, चेक करो हादसे वगदे ने। अस्सलाम वालेकुम, की हाल सब दोस्तों, उम्मीद करना ठीक ठाक हो। अज का अपना व्लॉग शुरू करने। उससे पहले जल्दी जल्दी चैनल को सबसक्राइब कर लो, वीडियो लाइक कर लो, बैल आइकन को प्रेस कर लो। अज लगी बारिश, तो मैं हूँ कितने आ गया, तो मैं सुनाने कि पिंड में बारिश लगी हो तो किकन का माहौल होता। चलो गली चलने तो तुहानू विखाने बाहर की हिसाब है, की समाचार ने। देखो जी, ओ पट्टे लैके आने। बारिश भावें लगी हुई है, पिंड वाले कोई छुट्टी नहीं। ओ बच्चे के काम चेक करो, हादसे वगदे ने हर पासे। वेखो बच्चों के काम माशाअल्लाह, सवेरे सवेरे। इधर वेखो अदानी साहब मज हो के आए ने हूँ। चो आंदी आ भिजे आए फुल पट्ठे वड्डे नहीं ते अज छुट्टी कर लैनी है ना, मझां नूं आना रहन दिओ। अरे कम बंद हो सकते ने, नहीं बंद होते, ये नहीं बंद होंदा। ठीक है, और बस चलिए एक फेरा ला के आइए लोग मेरा चल जान दे। बारिश हुण तुहानू विखाने लोग दे की समाचार ने। देखो जी, निक्कियां निक्कियां गलियां ने तो नहरां बनियां। इतों वेखी स्लिप ना आवे, ये ना आवे पैर स्लिप आवे जैसी मते गलियां बनदियां हन। देखो जी, चाड़ा गलियां केड़ियां VIP ने। पानी तो बिल्कुल ही नहीं न खलोंदा। जी हाँ, वेखो कुकड़ी यार बैठे है, ठंड लग गई। सफाई हो रही है। वीडियो नहीं मजेदार है, मैं तू मीटिंग दसी होती किदा समझेगी पिंडा दीयां बातां। तेरे कॉलेज आ गई है, कौन ऐसे पानी ऐसे कौन पानी खिलाता नहीं। चलो वापस चलिए। की बयान है? मैं चल के नहाइए थे जी आराम ना, रजाई काट के ठंड लग गई। खुद ने जी बेचारी नहाई जी बार बार। जी अज का साडा व्लॉग तो उम्मीद करने तुहानू पसंद आएगा। तो इस तरह के अच्छे अच्छे वीडियो वेखण वास्ते साडा चैनल सबसक्राइब करो, वीडियो लाइक करो, तो बैल आइकन प्रेस करो।